क्या होगा अगर 2000 डिग्री गर्म एल्यूमिनियम चूहे के बिल में डाल दिया जाए? एक बात तो हम सब जानते हैं, चूहे घर के अंदर और बाहर दोनों जगह बिल बनाते हैं। एक दोस्त के घर में भी ऐसा ही प्रॉब्लम हुआ था। तब उसके दिमाग में एक पागल सी आइडिया आया, 2000 डिग्री पिघला हुआ एल्यूमिनियम चूहे के बिल में डालने का। इसलिए उसने सबसे पहले एल्यूमिनियम को पिघलाने के लिए सीधे आग की गर्मी दी। जब एल्यूमिनियम तरल हो गया तो उसने तुरंत उसे चूहे के बिल में डाल दिया। सब एल्यूमिनियम डालने के बाद उसने सोचा, चूहा लगता है वो गड्ढे के अंदर ही मर गया होगा। ये सच जानने के लिए उसने थोड़ी देर इंतजार किया। जब तक वो इंतजार कर रहा था, आप लोग वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अब चलिए देखते हैं आगे क्या हुआ। उसने फावड़ा लेकर गड्ढे के चारों तरफ खोदना शुरू किया, लेकिन गड्ढा खोदने के बाद जो मिला वो चौंकाने वाला था। अंदर कोई चूहा नहीं था, बस एक ठंडा हुआ एल्यूमिनियम का ठोस टुकड़ा था, जिसे पानी से धोने के बाद ऐसा लग रहा था जैसे आधुनिक कला का एक खूबसूरत शिल्प हो और उसने इसे अपने घर की